الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام عليك يا صفوة الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم وقد سلكت أنت يا سيدي يا سيدي يا سيدي يا مكي يا مدني يا عربي يا قرشي يا هاشمي ويا سيدنا يا سيدنا يا سيدنا يا حبيبنا يا طبيبنا يا حبيب المصطفى المجتبى صلى الله عليه وسلم لايك يا سيدي الكرام علماء الكرام مشايخ الزم ارباب علم وبصيره صاحبان عقل ودانش نوجوانان ونونهالان ملة إسلامية ورلڈ اسلامک مشن کے سرپرست اعلیٰ پیر طریقت رہبر شریعت حضور شیخ الاسلام والمسلمین حضرت علامہ پیر سید معروف حسین شاہ صاحب مدظ اللہ العالی اور وہ تمام علماء کرام جو حضرت کے ساتھ آج کی اس بزم کی رونق بنے ورلڈ اسلامک مشن پیرس کے زعماء اور تحریک کنز الہدا کے وہ تمام کارکنان ان کی پرخلوص محبتوں اور انتھک محنتوں سے آج کی یہ پرنور محفل پورے تزک و احتشام سے منائی جا رہی ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ قرآن کریم کی جس آیہ مبارکہ کو سرنامہ سخن کی حیثیت سے تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا اس میں خلاق کائنات ارشاد فرماتا ہے وما ارسلناك الا رحمه للعالمين سبحان اللہ محبوب ہم نے آپ کو نہیں بھیجا مگر تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر عالمین کے لیے رحمت بنا کر رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فقط مسلمانوں کے لیے رحمت نہیں ہے فقط انسانوں کے لیے رحمت نہیں ہے فقط مردوں اور عورتوں کے لیے رحمت نہیں ہے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام جہانوں کے لیے رحمت بنا کر بھیجا گیا العالمین کا لفظ استعمال ہوا وما ارسلناك الا رحمه للعالمين یہ ایک معروف آیت ہے ہر شخص اس آیت کو جانتا ہے اس سے بھی معروف آیت سے مزید تنقیح ہو جاتی ہے مزید وضاحت ہو جاتی ہے الحمدللہ رب العالمین الحمدللہ رب العالمین وہاں بھی العالمین کا استعمال ہوا ہے یعنی تمام تعریفیں اللہ عزوجل کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کے لیے رب ہے جو رب العالمین ہے تمام جہانوں کا رب ہے کسی ایک عالم کے لیے نہیں ہر عالم کے لیے رب ہے ہر عالم کا رب ہے عالم انسانیت کے لیے رب ہے اللہ عزوجل عالم ملائکہ کا رب ہے عالم ملکوت کا رب ہے عالم ناسوت کا رب ہے اللہ عزوجل عالم جنات کا رب ہے اللہ عزوجل سیاروں کے عالم کا رب ہے ستاروں کے عالم کا رب ہے خلاق کائنات تمام عالمین کا رب ہے وہ مخلوقات جو ہمارے وہم و گمان سے بھی بالاتر ہیں متجاوز ہیں وہ پلانٹس جہاں پر ایگزسٹنس ہے مخلوقات موجود ہیں یا موجود نہیں ہیں یا کسی کے تصور میں موجود ہیں جس جس پلانٹ میں جو بھی کریشن موجود ہے جب بھی اللہ کو پکارتے ہیں تو اللہ ان کی مدد کرتا ہے کیونکہ اللہ رب العالمین جس پلانٹ سے جو مخلوق اللہ کو مدد کے لیے پکارے اللہ ہر ایک کا رب ہے اب جس جس کے لیے اللہ کی ربوبیت ہے کیونکہ وہ رب العالمین ہے ہر اس ذات کے لیے ہر اس مخلوق کے لیے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہے میرے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی رحمت فقط انسانوں تک محدود نہیں میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین ہے تمام عالمین کے لیے رحمت ہے یہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی عنایت ہے کہ وہ ہمارے اس عالم میں تشریف لائے یہ ان کا انتخاب ہے یہ سارے عالم انہی کے ہیں جس عالم میں چاہتے قیام پذیر ہو جاتے لیکن یہ ان کی مہربانی ہے کہ ان کو یہ عالم پسند آیا میرے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تمام عالمین کے لیے رحمت بنا کر بھیجے گئے غور کیجئے اللہ عزوجل عالمین کا رب ہے رسالت مآب صلی اللہ علیہ وسلم عالمین کے لیے رحمت ہے اب جس جس عالم کے لیے اللہ کی ربوبیت ہے ہر اس عالم کے لیے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت ہے محترم احبا اگر ہم قرآن کریم کی اس آیت پر غور کریں ہمارا تو چونکہ عقیدہ ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی
जब भी कोई मदद के लिए पुकारेगा मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदद फरमाते हैं। जिन्नात पुकारे, नबातात पुकारे, शजरात पुकारे, हैवानात पुकारे, इंसान पुकारे, कोई भी मखलूक हुजूर को पुकारती है तो चूंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत बनाकर भेजे गए तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनकी मदद फरमाते हैं, उनकी तमन्नाएं आरज़ूएं पूरी फरमाते हैं। सवाल ये पैदा होता है कि हुजूर रहमत है, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमत है, लेकिन हम ये क्यों कहते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहम फरमाते हैं, मदद फरमाते हैं? तो याद रखिए, जब हम कुरान करीम की तफसीर का मुताला करते हैं और उलमाए नहव की वजाहत के मुताबिक कुरान करीम की इस आयत मुबारका को अमीकाना निगाह से देखते हैं तो ये बात रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह हो जाती है कि कुरान करीम की इस आया में, अल्लाह अज़्ज़ा वजल के इस फरमान में लफ्ज़े रहमतन या तो अरसलना का मफ़ऊल लहू है या फिर लफ्ज़े रहमतन मस्तर है इसमें फ़ाइल के माना में, यानी अल्लाह अज़्ज़ा वजल इरशाद फरमा रहा है वमा अरसलना का, महबूब हमने आपको नहीं भेजा मगर इस हाल में कि आप राहिम हैं, रहमत फरमाने वाले हैं। अगर तो मफ़ऊल लहू है तो इसका माना क्या होगा कि साथ मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के भेजने का एक ही सबब है कि हुजूर को भेजा ही इसीलिए गया है क्योंकि हुजूर रहमतुल्लिल आलमीन, हुजूर मेहरबानी फरमाते हैं, हुजूर करम फरमाते हैं, इनायात की क्षमा क्षम बरसात नाज़िल फरमाते हैं। और दूसरा सबब, अगर इसको हम मफ़ऊल लहू ना माने, अगर इसको हाल तस्लीम करें यानी अरसलना का, तो तलाब इल्म बैठे हैं दरस निज़ामी के स्टूडेंट्स आज की इस बज़म में मौजूद हैं, उलमा मौजूद हैं, हमारे हज़रत अलामा मौलाना शेख दाऊद अहमद शामी क़िबला, हज़रत अलामा मौलाना गुलाम रसूल चकसवारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह के साहबजादे मौजूद हैं, दीगर अकाबिर उलमा यहाँ पर आज की इस बज़म में मौजूद हैं। कुछ बातें इनके लिए भी होंगी और कुछ इंशाअल्लाह ताला तमाम अहिब्बा के लिए। तो कबल इसके कि आप सोचते सोचते दश्ते इदराक में खो जाएं कि ये क्या बातें कर रहा है, तो आपकी कल्बी तसल्ली और तशफ़ी के लिए अर्ज़ कर दूँ, इंशाअल्लाह आपके लिए बहुत बड़ा पैगाम होगा। मैं अर्ज़ कर रहा था कि तकदीर इबारत यूँ बनेगी, वमा अरसलना कफ़ी हाल मिन अल अहवाल इल्ला हाल कौनिका राहिमन लिल आलमीन। अगर इसको हाल तस्लीम कर लें तो इसका माना ये होगा कि महबूब हमने आपको नहीं भेजा मगर फ़कत इस मकसद के लिए कि आप रहमत हैं और रहम फरमाने वाले हैं, मेहरबानियाँ फरमाने वाले हैं। अब इसकी आम सादा उर्दू ज़बान में रहमत का तर्जुमा क्या है ताकि हर बंदा समझ ले। रहमत उसे कहते हैं या राहिम उसे कहते हैं जो मेहरबानी करता है, मेहरबान होता है, जो किसी पर मेहरबानी करता है उसे क्या कहते हैं, रहीम कहते हैं, रहीम कहते हैं, मेहरबानी करने वाला। यानी रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलमीन पर मेहरबान है, तमाम आलमीन के लिए मेहरबान है, उन पर मेहरबानी करते हैं। अब और तरफ अमर ये है कि अगर रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम आलमीन के लिए रहमत है और तमाम आलमीन पर मेहरबानी करते हैं तो याद रखिए जो शख्स जिसके लिए मेहरबान हो, जिस पर मेहरबानी करता हो, उसके लिए ज़रूरी है कि जिस पर वो मेहरबानी कर रहा हो उससे उम्र में वो बड़ा हो, उम्र में उससे वो बड़ा हो। जो जिस पर मेहरबानी करता है उसके लिए लाजिम है कि जिस पर वो मेहरबानी कर रहा हो उम्र में वो उससे बड़ा हो। मिसाल के तौर पर अगर मैं यूँ कहूँ, हमारे यहाँ बैठे हैं उमर साहब, अगर ये कहूँ कि इनके वालिद साहब हैं जनाब खलील साहब, खलील साहब उमर साहब पर मेहरबानी करते हैं। अब यहाँ एक और कानून भी वाज़ह कर दूँ कि जब कोई चीज़ साबित हो जाती है तो अपने जमी जमी लवाजमात के साथ साबित होती है। मिसाल आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चूँकि रहमतुल्लिल आलमीन हैं तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ये सिफत रहमतुल्लिल आलमीन होना ये जमी तमाम लवाजमात के साथ साबित है। यानी हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम कायनात के लिए, कायनात के हर हर लम्हे, हर हर आन, हर हर साथ के लिए रहमत, यानी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रहमत किसी एक वक्त के लिए नहीं। जब से ये कायनात मार्ज़े वजूद में आई मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस वक्त से इस कायनात पर रहमत फरमा रहे हैं, इस पर मेहरबानियाँ फरमा रहे हैं। मैं कहूँ कि जनाब खलील साहब अपने बेटे पर मेहरबानी फरमाते हैं तो ये बात तो काबिले कबूल है, आप कहेंगे यकीनन चूँकि इससे बड़े हैं, इससे पहले दुनिया में आए तो ऐन मुमकिन है कि वो इसकी ज़िंदगी के लिए हर हर आन, हर हर लम्हा जब भी ये मुतालबा करे, मदद तलब करे तो वो मेहरबानी फरमाएंगे।
क्योंकि इससे बड़े हैं, इससे कबल हैं। ये उनके सामने इस दुनिया में आए, परवरिश पाई। जब भी इन्होंने अपने वालिद को मदद के लिए पुकारा तो वालिद ने मेहरबानी की होगी। ये मुमकिन है कि इनके वालिद इनकी जिंदगी के हर हर लम्हे, हर हर आन, हर हर साथ के लिए इन पर मेहरबान है। लेकिन अगर कोई कहे कि उमेर साहब खलील साहब की जिंदगी के हर हर लम्हे के लिए उन पर मेहरबानी करते हैं, तो आप क्या कहेंगे? आप कहेंगे ये तो मुमकिन नहीं है, क्योंकि ये बेटा है, ये अपने बाप अपने वालिद की जिंदगी के हर हर लम्हे के लिए उस पर मेहरबान नहीं हो सकता, क्योंकि ये तो बाद में दुनिया में आया। उनकी 20-30 साल की वो जो उम्र है, उस उम्र में उनका उन पर ये मेहरबान कैसे हो सकता है? क्योंकि मेहरबानी करने के लिए जरूरत इस अमर की है कि जो मेहरबान होता है वो जिस पर मेहरबानी करता है उससे पहले दुनिया में आता है। अल्लाह इरशाद फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन। महबूब, हमने आपको नहीं भेजा मगर तमाम जहानों के लिए, तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर। अब अगर किसी के जहन में ये वसवसा पैदा हो कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 1400 साल पहले ही दुनिया में तशरीफ लाए, उससे कबल मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद ना था, तो सवाल ये पैदा होता है कि अगर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद 1400 साल पहले के अदवार में ना था, तो क्या उससे कबल अंबिया नहीं थे? क्या 1400 साल पहले उस जमाने से कबल क्या फरिश्ते नहीं थे? क्या मलाइका नहीं थे? क्या मखलूकात नहीं थी? क्या कायनात नहीं थी? यकीनन कायनात थी। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर दौर, हर आलम, हर जमाने, हर जहान के लिए रहमत बनाकर भेजे गए, तो जरूरत इस अमर की है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तमाम आलम से पहले हो, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद तमाम कायनात से पहले हो, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उम्र में तमाम कायनात से बड़े हूँ। इसी का जवाब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक हदीस में इरशाद फरमाया। सैयदना अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत फरमाते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिब्रील से पूछा, हे जिब्रील तेरी उम्र क्या है? जिब्रील अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वल्लाहि ला अदरी, मुझे अल्लाह की कसम मैं नहीं जानता मेरी उम्र कितनी है, लेकिन एक बात याद है, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हिजाबे राबे में चौथे हिजाब में एक सितारा चमकता था, उसकी जगमगाहट मैं देखता था, उसकी चमक दमक मैं देखता था। या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका उस सितारे को मैंने, वो सितारा 70,000 साल के बाद चमक दमक दिखाता था, चमकता था, धमकता था। या रसूलुल्लाह, मैंने उस सितारे को 73,000 मर्तबा देखा है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, या जिब्रील, हे जिब्रील, वइज्जति रब्बी अना ज़ालिकल कौकब, मुझे अल्लाह की इज्जत की कसम, हे जिब्रील, वो सितारा नूरे मुस्तफा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है, यानी मेरे आका तमाम कायनात से बड़े हैं, इसीलिए रहमतुल्लिल आलमीन। नारे तकबीर, नारे रिसालत, या रसूलुल्लाह। अब गौर कीजिए, रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए, तो तस्लीम करना होगा कि रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर 1400 साल पहले ही आए और उससे कबल मेरे आका का वजूद न था, तो उससे कबल जो कायनात थी, उस कायनात और उन मखलूकात और उस आलम के लिए मेरे आका मेहरबानी कैसे करते थे, तो आपको बताऊंगा इंशाल्लाह, मिसालें पेश करूंगा कि उस वक्त मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेहरबानी कैसे कैसे करते थे, वो इंशाल्लाह गुफ्तगू आ रही है। तो एक बात तो वाज़ेह हो गई कि का इल्ला रहमतन लिल आलमीन से एक बात की तनकीह और वजाहत हो गई कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अव्वलुल खल्क है, अल्लाह की पहली मखलूक है। और कीजिएगा मजीद इस पर अगर हम तवज्जो करें, रहमतन लिल आलमीन होने के लिए मजीद एक बात की जरूरत है, वो ये है कि जो जिस पर मेहरबानी करे, जो जिस पर मेहरबान हुआ, उसके लिए यह भी जरूरी है कि जिस पर वो मेहरबानी कर रहा है, जिस पर वो मेहरबानी कर रहा है, यानी आलमीन पर हुजूर मेहरबान है, जिस पर वो मेहरबानी कर रहा है, जब तक वो जिंदा है मेहरबान का जिंदा होना भी जरूरी है, मेहरबानी करने वाले का जिंदा रहना भी जरूरी है।
यानी जिस पर वो मेहरबानी कर रहा है, जिस पर वो मेहरबान है, जिसकी वो मदद करता है, जब तक वो जिंदा है, मेहरबानी करने वाले का जिंदा होना भी जरूरी है। क्योंकि अगर वो जिस पर मेहरबान हो वो जिंदा हो और मेहरबानी करने वाला इस दुनिया से चला जाए तो वो मेहरबानी कैसे करेगा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यकीनन मौत का जायका चखा तो है, लेकिन मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मौत आम लोगों की मौत की तरह नहीं है। रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मौत का जायका चखा है, लेकिन कौनैन के वाली खिसरवे खुबा सयाह लामका नाज़िशे हर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल्लिल आलमीन है, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं। अभी जहान आबाद है, अभी आलम जिंदा है, अभी दुनिया मौजूद है, अभी कायनात मौजूद है, अभी आवालिम मौजूद है, अभी जहान मौजूद है। तो जब तक जहान मौजूद रहेंगे मेहरबान की मौजूदगी भी जरूरी है। जब तक कायनात मौजूद रहेगी कायनात पर मेहरबानी करने वाले का मौजूद होना जरूरी है। अब अगर कोई कहता है हुजूर पर्दा फरमा चुके हैं, हुजूर मुर्दा है, जिंदा नहीं है, तो मैं कहूंगा तू तो जिंदा है ना, तू जिंदा है, तू आलमीर में है। अगर आलमीर जिंदा है तो आलमीर पर मेहरबानी करने वाले की जिंदगी भी जरूरी है। मेरे आका जिंदा है, हाँ अगर किसी का दिल मुर्दा हो चुका है तो उसे आका अगर नजर नहीं आते तो ये नहीं कह सकता कि आका मौजूद नहीं है। अगर जहान मौजूद है तो आका की रहमत मौजूद है, रहमत सिफत है, मेरे आका मौसूफ है, और सिफत बगैर मौसूफ के मार्ज़े वजूद में नहीं आ सकती। मेरे आका सिफत है, मेरे आका की सिफत रहमत है, आका मौसूफ है। अगर जहान मौजूद है तो रहमत का होना जरूरी है, और अगर रहमत मौजूद है तो मौसूफ रहीम का होना भी जरूरी है। लेकिन अगर फिर भी किसी को नजर नहीं आते तो मैं कहता हूँ तू दिल की निगाह से मेरे आका को देखने की कोशिश कर, तेरा दिल शायद मुर्दा हो चुका है। दिल को देखता रहे, तू दिल को देखता रहे और दिल की निगाह को खोल, और तू दिल को देखता रहे और पिछली रात होने दे, जलूसे हुसन तेरी जलवागाहे दिल से निकलेगा। मैं अपने दिल को यूं पेशे नजर सीमा पर रखता हूँ कि मेरा चांद जब निकला इसी मंजिल से निकलेगा, मदीने का चांद जब निकला इसी मंजिल से निकलेगा। अगर तुझे नजर नहीं आते तो तेरे दिल की निगाह बंद हो चुकी है, एक मरतबा दिल की आंख खोल, दिल से आवाज आएगी तू जिंदा है अल्लाह। मैं क्या कर रहा था, दो चीजें बयान हो चुकी। रहमतुल्लिल आलमीन का माना क्या है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तमाम जहानों के लिए रहमत बना कर दीजिए। अब हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद तमाम आलमीन से कबल है और हुज़ूर जिंदा है, इसी आयत से इस बात की वजाहत होगी। देखिए मेहरबानी करने के लिए फकत जिंदा होना भी काफी नहीं है, मेहरबान होने के लिए फकत जिंदा रहना भी काफी नहीं है, मजीद कुछ तकाजे हैं मेहरबानी करने के लिए। वो क्या है, अगर कोई जिंदा हो, हमारे मिसाल के तौर पर बरतानिया से अहबाब आए हैं, हमारे हसीब आवान साहब मौजूद हैं, ये सूफी रियाज साहब से कहते हैं कि देखिए आप मेरी उम्र में मुझसे बड़े हैं और आप जिंदा भी हैं, आप मुझे मुझ पर मेहरबानी कीजिए, आप अगर मेरी जिंदगी के लिए, जिंदगी के एक एक लम्हे के लिए मुझ पर मेहरबान है तो एक मेहरबानी कीजिए, मेरी मदद कीजिए। अब ये रहते हैं बर्तानिया में, सूफी रियाज साहब रहते हैं पेरिस में, ये पेरिस में रहते हैं, वो बर्तानिया में रहते हैं। अब सूफी रियाज साहब को ये बर्तानिया से पुकार रहे हैं कि आप मेहरबानी करते हैं, मुझ पर मेहरबानी कीजिए, मेरी मदद कीजिए, तो ये मेहरबानी कैसे करेंगे। मेहरबान होने के लिए करीब होना भी जरूरी है, मेहरबानी करने के लिए करीब होना भी जरूरी है। पहली बात तो ये है
पहली बात तो यह है कि मेहरबानी करने के लिए जिंदा होना जरूरी है, और जिस पर मेहरबानी कर रहा हो उससे पहले उसका वजूद जरूरी है। मेरे आका रहमतुल्लिल आलमीन है, मेरे आका तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए, तो जरूरत इस अमर की है कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर कायनात के हर हर फर्द के लिए मेहरबान है तो मेरे आका का हाजिर होना भी जरूरी है, उनके करीब होना भी जरूरी है, कुर्ब भी जरूरी है। और इसीलिए अल्लाह ने इरशाद फरमाया, अन्नबी औला बिल मुमिनीन मिन अनफुसिहिम, मेरा नबी मोमिनीन की जानों से ज्यादा करीब है, नबी मोमिनीन की जानों से ज्यादा करीब है। तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर रहमतुल्लिल आलमीन है तो रहमतुल्लिल आलमीन होने के लिए मेरे आका का करीब होना भी जरूरी है, और करीब होने को कहते हैं हाजिरुन, करीब होने को कहते हैं हाजिर। और मोमिन तो कहते हैं कि मेरे आका हमसे करीब है, मोमिन की तमन्ना ही यही है, मोमिन की तमन्ना ही यही है, मोमिन की आरज़ू ही यही है, मोमिन की ख्वाहिश ही यही है, मोमिन के दिल में हमेशा यही तमन्नाएं हैं, यही आरज़ूएं हैं कि मेरे आका हमेशा मेरे करीब रहे और मैं आका के करीब रहूं और आका को देखता रहूं। वो कहते हैं हार थीमा तेरे गल दावे माही, हार थीमा तेरे गल दावे माही, निम यसलू दूर न थीमा, या तेरे पैरों दी थीमा जुत्ती, नित कदमा हेठ मदीमा, निज नियाज है मुट्ठी साड़ी, नित बांधी यार सदीमा, यार फरीदा मुख ते दिल वरदा, निमे वेख वेख के जीवा। तो कहते हैं काश मेरा महबूब हमेशा मेरी निगाहों के सामने रहे और मैं महबूब की निगाह रहमत के सामने रहूं। ये तमन्ना होती है, आरज़ू होती है, दीवाना तो कहता है गौर कहता हूं, मैं खेस कबीला एक सोने या तेंडड़े नाथ हूं, रब दी सौ मही प्यारा लगना है, सकु बाबुल वीर ते माथ हूं, उम्र गुजारा बिच कदमा दे एक बारी के आखे हाथ हूं, यार फरीदा मैं दूर नहीं बसना, तेरी जुल्फ दी ठंडी छा दो। यार फरीदा मैं दूर नहीं बसना, तेरी जुल्फ दी ठंडी छांत, मेरे आका करीब है, मेरे आका करीब है। और देखिए करीब होना भी काफी नहीं है, मेहरबानी करने के लिए आलिया करीब होना भी जरूरी नहीं है, काफी नहीं है, किफायत नहीं करेगा। क्यों? अगर कोई करीब है लेकिन दरमियान में कोई ऐसी दीवार है और उसे दीवार के पीछे का इल्म नहीं है तो मेहरबानी कैसे करेगा? देखिए वो करीब है, बहुत करीब है, लेकिन सामने एक दीवार है, सामने एक दीवार है। अब दीवार हायल है, वो जिंदा भी है, उससे उम्र में बड़ा भी है जिस पर मेहरबानी कर रहा है, जिसकी जिंदगी के एक एक लम्हे के लिए उस पर मेहरबान है, उस पर मेहरबानी करता है, उस पर रहम करता है। जिंदा भी है, उम्र में उससे बड़ा भी है, उसके करीब भी है, लेकिन दरमियान में एक दीवार है और उसे दीवार के पीछे का इल्म नहीं तो मेहरबानी कैसे करेगा? पता चला मेहरबानी करने के लिए हाजिर होना भी जरूरी है और नाजिर होना भी जरूरी है। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, इन्ना अल्लाह तआला कद रफअ लिय दुनिया फअना अनज़ुर इलैहा व इला मा हुवा काइन फीहा इला यौम अल क़यामा, मजमुल कबीर बिन तबरानी, इमाम तबरानी ने इसको रिवायत किया है और इस पर मैं बड़ा तफसीली कलाम इल्म बलागत की रोशनी में कर चुका हूँ कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है, इसी स्टेज पर माजी में कर चुका हूँ, इन्ना अल्लाह तआला कद रफअ लिय दुनिया फअना अनज़ुर इलैहा, अल्लाह अज़्ज़ोजल ने मेरे लिए इस दुनिया को बुलंद कर दिया, फअना अनज़ुर इलैहा, फअना अनज़ुर इलैहा। बलागियों का कानून है कि जहां मकाम जुमला फेलिया का हो और जुमला इस्मी आ जाए तो दवाम का फायदा देता है, और फिर वो दवाम दो किस्म पर मुनकसिम होता है, एक दवाम तजद्दुद है, दवाम तजद्दुद का माना यह है कि उसमें इंकिता का इम्कान है, अगर उसकी खबर अगर जुमला फेलिया का मकाम है, जुमला इस्मी आ जाए और जुमला इस्मिया की खबर फेले मुदारे हो तो दवाम तजद्दुद का फायदा देता है। यानी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, अल्लाह ने जमीन के लिए जमीन को दुनिया को मेरे लिए बुलंद कर दिया और मैं देख रहा हूँ मकाम तफना जरतु का, क्योंकि रफा फेल माजी है, फेल माजी है, और यहाँ मकाम तफना जरतु का कि मैंने देख लिया, लेकिन ये नहीं फरमाया मैंने देख लिया, फरमाया फअना अनज़ुरु इलैहा, फअना अनज़ुरु इलैहा, मैं देख रहा हूँ मकाम था जुमला फेलिया का, जुमला इस्मिया आया और जुमला इस्मिया की खबर फेले मुदारे है, फायदा देता है दवामे तजद्दुद का। मतलब क्या हुआ? मेरे आका इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह ने मेरे लिए जमीन को बुलंद कर दिया, जमीन को यूं बुलंद कर दिया, और मैंने इस जमीन में ये नहीं फरमाया कि फनजर तू नहीं हा, एक मर्तबा देख लिया, ये नहीं फरमाया कि एक मर्तबा देख लिया इस दुनिया में क्या हो रहा है, फरमाया नहीं, फ अना अनजुर इलैहा व इला मा हुआ काइन
की हथेली को लेकर हाजिर भी है रहमतुल्लिल आलमीन में हुए अगर तमाम जहानों के लिए और तमाम जहानों के लिए हर आन हर लम्हा हर साहत के लिए रहमत बनाकर भेजे गए तो जो जहां से पुकारेगा मेरे आका मदद फरमाएंगे, जो मेरे आका को जब पुकारेगा वो इस आलम से पुकारे या किसी दूसरे प्लेनेट से पुकारे, जहां से भी पुकारेगा कौनैन के वाली उसकी मदद करेंगे, क्योंकि वो जानते हैं और वो ऐसा इल्म रखते हैं कि एक माह मदन, एक माह मदन, एक माह मदन नूरानी बदन, एक माह मदन नूरानी बदन, नीची नजरें सबकी खबरें, वो दिखा के पवन वो सुना के सुखन, मेरा फूक गया सब तन मन धन। नीची नजरें सबकी खबरें, नीची नजरें सबकी खबरें, रहमतुल्लिल आलमीन है तो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वजूद भी तस्लीम करना होगा, मेरे आका को जिंदा भी तस्लीम करना होगा, हाजिरुन भी मानना होगा, नाजिरुन भी मानना होगा कि वो जिंदा भी है, अव्वलुल खल्क भी है, हाजिर भी है, नाजिर भी है। आयत एक है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतुल्लिल आलमीन, लेकिन फैजी करीम के गुलाम और नारे बरदारों की बरकत में हाजिर होने वाला उस फैज को बांटने की कोशिश कर रहा है। एक आयत से आपके कितने मसाइल हल हो रहे हैं। हुजूर अव्वलुल खल्क भी है, हुजूर जिंदा भी है, हुजूर हाजिर भी है, हुजूर नाजिर भी है, लेकिन ये भी बता दूं आपको कि ये दलाइल काफी नहीं है, इश्क की बात भी जरूरी है, क्योंकि बहुत ज्यादा दलाइल तो हम लेंगे इंशाल्लाह, और आप जो सवाल करना चाहते हैं आप करें इंशाल्लाह ताला, फकीर हाजिर है, इन बड़े बुजुर्गों से अल्हम्दुलिल्लाह फैज मुंतकिल हो रहा है, और जब तक आप सवाल करते रहे, जब तक आपके मन का मुफ्ती मुतमईन नहीं हो जाता, इंशाल्लाह जवाब देता रहूंगा। हवाले से जो भी आप सवाल करेंगे इंशाअल्लाह ताला मेरे इसी आयत को बुनियाद बनाकर के रिसालत महाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिंदा भी है, अव्वलुल खल्क भी है, हाजिर भी है, नाजिर भी है, लेकिन हाजिर नाजिर होना भी काफी नहीं है मेहरबानी करने के लिए, हुजूर हाजिर नाजिर होना भी काफी नहीं है, क्यों? अगर कोई हाजिर भी हो, नाजिर भी हो, मौजूद भी हो, लेकिन आपके दिल के अहवाल को जानते ही नहीं, वो जानते ही नहीं कि आप किस मुसीबत में मुब्तला हैं, वो जानते ही नहीं कि आपकी बीमारी क्या है, अगर वो आपके दिल की कैफियत को जानते ही नहीं, उसे पता ही नहीं कि आपकी परेशानी क्या है, अगर इलम ही नहीं रखता तो वो फिर मदद कैसे करेगा, वो मेहरबानी कैसे करेगा? अल्लाह ने इरशाद फरमाया, तुम तो कहते हो ना कि हुजूर को पता नहीं कि दीवार के पीछे क्या है, और अगर हुजूर दीवार के पीछे देखते हैं तो हुजूर को इलम नहीं है, हुजूर हमारे अहवाल को जानते नहीं है। मैं कहता हूँ अल्लाह फरमाता है, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, महबूब हमने आपको तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा, और रहमत बनने के लिए मेहरबानी करने के लिए जरूरत इस अमर की है, जो मेहरबान है जिस पर मेहरबानी करता हो उसके दिल के हाल को भी जानता हो। अल्लाह ने इरशाद फरमाया, वमा कान अल्लाह लियुतलिअकुम अलल गैब वलकिन अल्लाह यज्तबी मिन रुसुलिही मन यशा, मत समझो कि मैं किसी ऐरे गैरे नतु खैरे को इल्मे गैब दे देता हूँ, फरमाया नहीं, वलाकिन अल्लाह यज्तबी मिन रुसुलिही मन यशा, अल्लाह अपने प्यारे रसूलों में से जिसे चाहता है इल्मे गैब अता फरमा देता है। सुभान ने फरमाया, आलिमुल गैब फला युज़हिरु अला गैबी अहदन इल्ला मन इत्तदा मिन रसूल, कि इल्मे गैब जानने वाला आलिमुल गैब अल्लाह अपने रसूलों में से जिस पर राजी हो जाए उसे इल्मे गैब दे देता है, जिससे खुश हो जाए उसे इल्मे गैब दे देता है। और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तो अल्लाह राजी करता है, अल्लाह राजी करता है, पर कैसे राजी करता है? जिब्रील अमीन हुजूर की बारगाह में हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हुजूर को देखते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से अश्कों की बरसात जारी है, मेरे आका रो रहे हैं, और जिब्रील अमीन देखते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इतना रो रहे हैं कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अश्कों की बरसात दाढ़ी से निकल रही है, दाढ़ी से मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अश्कों के बरसात के कतरात टपक रहे हैं। जिब्रील अमीन अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मेरे प्यारे आका, अल्लाह का पैगाम लाया हूँ, अल्लाह फरमा रहा है, लिमा तबकी या रसूल अल्लाह, लिमा तबकी या रसूल अल्लाह, मेरे प्यारे क्यों रो रहे हो, मेरे प्यारे क्यों रो रहे हो, अल्लाह तो जानता है, लेकिन हमें इल्म देने के लिए अल्लाह ने जिब्रील को भेजा, लिमा तबकी या रसूल अल्लाह, मेरे प्यारे क्यों रो रहे हो? हुजूर फरमाते हैं, अब हदीस के अल्फाज हैं कि एक सांस में मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने करी
करीम आप हमसे कितना प्यार करते हैं, कितना प्यार करते हैं। जिब्रील ने पूछा लिमा तबकी या रसूल अल्लाह, आका आप क्यों रो रहे हैं। एक ही सांस में मेरे आका ने फरमाया उम्मती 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 मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत। जिब्रील अमीन अल्लाह की बारगाह में हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अर्ज कर रहे हैं मेरी उम्मत मेरी उम्मत मेरी उम्मत। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस अर्ज पर अल्लाह इरशाद फरमाता है हे जिब्रील जाओ और मेरे महबूब को बता दो तेरी उम्मत के मामले में तुझे नाराज नहीं करूंगा राजी कर दूंगा, महबूब राजी हो जाओ। जिब्रील अमीन हुजूर की बारगाह में हाजिर होते हैं, अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह अल्लाह तो फरमा रहा है आपकी उम्मत के बारे में आपको नाराज नहीं करूंगा आपको राजी करूंगा आपको खुश कर दूंगा। आका क्या फरमाते हैं, फरमाते हैं अन अल्लाह अर्दा मैं राजी नहीं हूँ मैं राजी नहीं हूँ मैं राजी नहीं हूँ। मेरे आका फरमा रहे हैं मैं राजी नहीं हूँ और उस वक्त तक राजी नहीं होऊंगा जब तक अल्लाह मेरी उम्मत के एक एक फर्द को जहन्नुम से निकाल कर दाखिले जन्नत नहीं कर देगा। जिब्रील फिर हाजिर होते हैं अल्लाह की बारगाह में, हुजूर अर्ज कर रहे हैं हे मेरे अल्लाह मैं उस वक्त तक राजी नहीं होता जिस वक्त तक हर उम्मती को जहन्नुम से निकाल के जन्नत का परवाना न मिल जाए। अल्लाह ने फिर आयत नाजिल की वरसौफ युतीका रब्बुका फतरदा, महबूब तेरा रब तुझे इतना अता करेगा कि तू राजी हो जाएगा। अल्लाह राजी है, अल्लाह आका से प्यार करता है और आका उम्मत से प्यार करते हैं, आका उम्मत से प्यार करते हैं और कितना प्यार करते हैं अभी आपको बताऊंगा। पहले ये वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिलआलमीन, इस मौजू पर मजीद थोड़ी सी गुफ्तगू करना चाहता हूँ। देखिए अगर कोई रहमतुल लिलआलमीन है, देखिए कोई एक फर्द किसी एक फर्द पर मेहरबानी करता है उसकी जिंदगी के एक एक लम्हे के लिए, तो उसके लिए इन तमाम चीजों की जरूरत है और वो एक आका है और तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं। उनकी अजमतों का आलम क्या होगा, उनकी रिफातों का आलम क्या होगा। आपको ये भी बता दूं कि फकत इलम रखना भी काफी नहीं, फकत इलम भी काफी नहीं है। रहमतुल्लिल आलमीन होने के लिए किसी की जिंदगी के एक एक लम्हे के लिए एक एक साथ के लिए उस पर मेहरबानी करने के लिए फकत इलम रखना भी काफी नहीं है, क्योंकि अगर इलम है लेकिन मदद करने की ताकत ही नहीं है तो वो फिर मदद कैसे करेगा, मेहरबानी कैसे करेगा। मेहरबानी तो देखिए जावेद साहब बैठे हैं हमारे, ये बिलाल साहब यहाँ पर जावेद साहब को कहते हैं मेरी आंख में दर्द है मेरी आंख को ठीक कर दी, ये कहेंगे मेरे को ऑप्टोमेट्रिस्ट हूँ तेरी आंख को ठीक करो, ये कहेंगे कि देखिए बिलाल साहब कहेंगे जावेद साहब आप उम्र में मुझसे बड़े हैं, आप जिंदा भी हैं, आप मेरे करीब भी हैं हाजिर भी हैं आप नाजिर भी हैं आप जानते भी हैं, मैंने तकलीफ भी बयान कर दी है कि मेरी तकलीफ क्या है, तकलीफ क्या है आंख में दर्द है आप इलाज कर दें, ये कहेंगे मेहरबानी करने के लिए कामिल मेहरबान होने के लिए इख्तियारात भी जरूरी है तसर्रुफात भी जरूरी है और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो मुख्तारे कुल है, वो तो मुख्तारे कुल है। देखिए इख्तियार होना जरूरी है, अगर उसको अगर वो शख्स मालिक ही नहीं है। बिलाल साहब इनको कहते हैं कि जनाब आप मुझे ये आईफोन टावर ये मुझे दे दें, ये मुझे दे दें, आप जिंदा भी हैं मुझसे बड़े भी हैं मेरे करीब भी हैं मेरे दिल में तमन्ना है मेहरबानी कीजिए दीजिए। जावेद साहब कहेंगे फ्रांस से निकलवाने का इरादा है ये आईफोन टावर, ये कोई मेरे दादा की जागीर है, मैं तुझे कैसे दे दूं, ये मैं तुझे कैसे दे दूं, इख्तियार ही नहीं है। लेकिन कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियार का आलम क्या है, तुम्हारा ये टावर जन्नत का मुकाबला नहीं कर सकता। सहाबी याद करते हैं या रसूल अल्लाह जन्नत दीजिए, आका फरमाते हैं तुम्हारी है दे दी है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वालैहि वसल्लम अता फरमाते हैं और ऐसी ऐसे इख्तियारात सैयदना साद बिन कतादा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु, और इस पर तो अभी रिसेंटली लेक्चर मुकम्मल तौर पर मैंने दिया है मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इख्तियारात पर, और इंशाल्लाह वो पूरी दुनिया में अभी नशर होगा। आप यहाँ बुध को प्रोग्राम यहाँ क्यू टी वी के देखते हैं, मैं उसको भी मजीद दोहराता नहीं हूँ, इंशाल्लाह वो आप सुन लेंगे। आगे बढ़ते हैं कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अल्लाह ने इख्तियारात दिए, वो तो एक आयत ही काफी है, इन्ना आतैनाकल कौसर, महबूब आपको हमने अलकौसर अता कर दिया। इस पर भी सैर हासिल मैं सोच गई अलकौसर है क्या, अलकौसर का माना क्या है और अलकौसर के दामन में कितनी वसत है। इन्ना आतैना कल कौसर, सारी कसरत पाते ये है, रब है माटी ये है कासिम, रिस्क उसका है खिलाते ये है।
ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं पिलाते ये हैं, ठंडा ठंडा मीठा मीठा पीते हम हैं पिलाते ये हैं। ये मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम है। और फिर अल्लाह ने तसर्रुफात कैसे दिए, अल्लाह ने इख्तियारात कैसे दिए कि इसालत कुल, इमामत कुल, सियादत कुल, अमारत कुल, विलायत कुल, हुकूमत कुल खुदा के यहाँ तुम्हारे, जमीन जमा तुम्हारे लिए, मकीन मका तुम्हारे लिए, चुनी चुना तुम्हारे लिए, बने तो जहां तुम्हारे लिए, हम आए यहाँ तुम्हारे लिए, उठे भी वहां तुम्हारे लिए, जिन्हों में चमन, चमन में समन, समन में भवन, भवन में दुल्हन, सजाए महन, ऐसे मरन यमन वमा तुम्हारे। अल्लाह ने सब कुछ बनाया ये महबूब करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। तो महबूब, अच्छा ये एक और बात भी आपको बता दूं कि तसर्रुफात होना भी काफी नहीं, तसर्रुफात रखना भी काफी नहीं, इख्तियारात भी काफी नहीं किसी की जिंदगी के हर हर लम्हे के लिए, उस पर मेहरबानी करने के लिए फकत तसर्रुफात और इख्तियारात भी किफायत नहीं करते, वो भी काफी नहीं। एक और मिसाल आपको दे दूं, अब सबकी तो वजुहत में चाहूंगा, हमारे सदर साहब बैठे हैं आसिफ साहब, ताकि ये भी तवज्जो फरमाए। आसिफ साहब के पास आते हैं बर्तानिया के हमारे साथी हबीब जमिया। आसिफ साहब आप मुझसे बड़े भी हैं, आप जिंदा भी हैं, आप मेरे करीब भी हैं, आप मेरे मामलात को जानते भी हैं, आप मुझ पर मेहरबानी फरमाई। आसिफ साहब को मिसाल के तौर पर वो अरबी में कलाम कर रहे हैं या वो इंग्लिश में कलाम कर रहे हैं, आपको अंग्रेजी आती है सभी मिसाल में बयान कर रहा हूँ, वो इंग्लिश में कह रहे हैं आसिफ साहब मेहरबानी कीजिए मुझे प्यास लगी हुई है, पानी दीजिए, पानी दीजिए, बार बार पानी का मुतालबा कर रहे हैं, पानी दीजिए, पानी दीजिए, पानी दीजिए। आसिफ साहब उनसे मोहब्बत करते हैं, मेहरबानी करना भी चाहते हैं, उनके सामने मौजूद भी हैं, वो बार बार कह रहे हैं और इलम भी रखते हैं, लेकिन वो मांग रहे हैं पानी, इन्हें समझ नहीं आ रहा, वो इंग्लिश में पानी मांग रहे हैं, इन्हें जुबान समझ में नहीं आती, वो कह रहे हैं पानी दे, पानी दे, पानी दे। ये भाग के जाके गर्म चाय की प्याली लाते हैं तो क्या उनपे मेहरबानी कर पाएंगे, नहीं कर पाएंगे। तो पता चला मेहरबान होने के लिए जुबान जानना भी जरूरी है। कहा जाता है ना मेरे आका को अरबी के अलावा कोई जुबान नहीं आती, मैं कहता हूँ अकल के अंधो, अकल के नाखून लो, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इंसान पुकारते हैं, वो रहमतुल लिल आलमीन है, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं, उन्हें इंसान पुकारे, नबातात पुकारे, जमादात पुकारे, हैवानात पुकारे, कायनात के जर्रे जर्रे में से कोई शय, कोई मखलूक मेरे आका को पुकारती है तो आका उसकी बोली समझते हैं, तो रहमतुल लिल आलमीन होने के लिए, मेहरबानी करने के लिए जुबान जानना भी जरूरी है। मेरे आका जुबान जानते हैं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में एक मरतबा इसात माफ सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक सहरा से गुजर रहे हैं, इमाम अबू नुईम ने दलाइलुन नबुव्वा में इस रिवायत को नकल किया है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहरा से गुजर रहे हैं और हजरत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला इसके रावी है। अचानक एक आवाज़ आती है, किसी के चीखने की आवाज़ आती है, कोई मखलूक अपनी ही बोली में कुछ कह रही है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम करीब तशरीफ़ ले जाते हैं, करीब जाते हैं और देखते हैं कि एक हिरन है, एक हिरनी है, वो पुकार रही है मेरे आका को, अपनी जुबान में कह रही है, गोया के कह रही है या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखते हैं उस हिरनी की दो टांगें बंधी हुई हैं, हिरनी से पूछते हैं तुझे क्या चाहिए, तू मुझे क्यों पुकार रही है, तूने मुझे क्यों बुलाया है। हिरनी कहती है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका मेरी ये देखें दो टांगें मेरे मालिक ने बांध दी हैं, अचानक अभी मुझे इसने बांधा है, मेरे दो बच्चे हैं फुलां वादी में मौजूद हैं, भूखे हैं, प्यासे हैं, खाना खा नहीं सकते, मेरी तमन्ना है, मेरी आरजू है मैं उनको दूध पिलाऊं, इसलिए आपको पुकार रही हूं। मेरे आका ने फरमाया हे हिरनी तू बता तू चाहती क्या है, तू क्या चाहती है, तेरी तमन्ना क्या है। उसने कहा मेरी एक ही आरजू है, मेरी एक ही ख्वाहिश है या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका चंद लम्हों के लिए, फकत चंद लम्हों के लिए मेरे इस मालिक को कह दीजिए मेरी टांगे खोल दे, मुझे खोल दे, चंद लम्हों के लिए आजाद कर दे, मैं फौरन वादी में जाऊंगी, अपने बच्चों को दूध पिलाऊंगी, वापस आ जाऊंगी। एक रिवायत के मुताबिक, एक दूसरी रिवायत है, उस रिवायत के मुताबिक अल्फाज ये हैं कि मेरे आका ने इरशाद फरमाया हे हिरनी क्या तू वापस आ जाएगी, तू आ जाएगी ना वापस, क्या तू वाकई वापस आ जाएगी। हिरन ने कहा अल्लाह का अज़ाब मुझ पर नाज़िल ना हो, वादा करूं काली कमली वाली सरकार से उसको वफा ना करूं, आपसे वादा करूं और वादा वफा ना करूं, आका मैं जरूर वापस आऊंगी।
वापस आ जाऊंगी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फौरन मालिक को बुलवाया। मेरे आका ने फरमाया, ये हिरनी है, इसके दो बच्चे हैं, दूध पिलाना चाहती है, इसे थोड़ी देर के लिए खोल दे, इसे जाने दे, इसे इजाजत दे। उसने कहा, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका आपका हुक्म है, सर आंखों पर इजाजत है, हिरनी को खोलता है, हदीस के अल्फाज है, हिरनी फौरन उस वादी की तरफ जाती है। अब करीम आका रहमतुल्लिल आलमीन है ना, मेरे आका रहमतुल्लिल आलमीन है, तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजे गए हैं रिसालत पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। और हिरनी के लिए भी रहमत है, हिरनी के मालिक के लिए भी रहमत है। हिरनी को भेजा और मेरे आका वहीं बैठ के इंतजार कर रहे हैं कि हिरनी वापस आती है या नहीं आती, क्योंकि मेरे आका हिरन के लिए भी रहमत है, उसके मालिक के लिए भी रहमत है। देखते हैं थोड़ी देर के बाद वो हिरनी मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में आ जाती है, अपनी टांगे आगे कर देती है, अर्ज करती है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मालिक को कह दीजिए मुझे बांध दे। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फौरन मालिक को बुलाते हैं, फरमाते हैं इसको बांध दे, अब इसको बांध दे। उसको मालिक बांध देता है। जब मालिक बांध देता है, क्योंकि मेरे आका ने जमानत दी थी इसे छोड़ दे वापस आ जाएगी, छोड़ा वापस आ गई, मालिक को कहा बांध दे, मालिक ने बांध दी। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब रहमतुल्लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अब वो क्या फरमाते हैं, मालिक को फरमाते हैं, इसे मुझे बेचता है तू, तो मुझे बेचता है, सुभान अल्लाह, मुझे बेचता है, मुझे बेचेगा। उसने कहा, या रसूल अल्लाह, हम भी आपके गुलाम, हमारी हिरनी भी आपकी गुलाम, आपकी होगी, आप ले लीजिए। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, अब जो ये मेरी हो चुकी है तो मैंने इसे आजाद कर दिया है, आजाद कर दिया है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस हिरन को फौरन आजाद कर दिया। अब हदीस के अल्फाज है, जब उस हिरनी को आजाद किया ना, तो उस हिरन ने क्या किया, हदीस के अल्फाज है कि वो अपनी टांगों को जमीन पर यूं मार रही थी, गोया के वो रक्स कर रही थी, नाच रही थी, नाचते हुए रक्स करते हुए हिरनी जा रही है वादी की तरफ। गोया के वो कह रही है, ये अंदाज हमारे नहीं होते, ये अंदाज हमारे नहीं होते, जोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं होते, जोली में अगर टुकड़े तुम्हारे नहीं, जब तक बिके न थे कोई पूछता न था, तुमने खरीद के आका अनमोल कर दिया। जब सौदा बाजार मुस्तफा में हो गया, पहले भी जानवरों को बेचा जाता होगा, जानवरों को लोग बेचते होंगे, खरीदते होंगे, लेकिन आज उस हिरनी का तस्करा पेरिस की मस्जिद में क्यों हो रहा है, क्योंकि उसे मेरे आका ने खरीदा था, उसे मेरे आका ने खरीदा था। हदीस के अल्फाज है कि वो जमीन पर पाँव मारते हुए वो हिरनी अपनी वादी की तरफ वापस जा रही है। और हदीस के दूसरा जुमला काबिले गौर है, हिरनी क्या कह रही है, हिरनी कहती है, मैं शहादत देती हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं, और इस बात की गवाही देती हूँ जो आका इतने करीम हूँ, हिरनी की बोली समझते भी है, उसकी मदद करते भी है, और वो ऐसे रहमतुल्लिल आलमीन है। तुम कहते हो कि आका ने दहशत की तालीम दी, मेरे आका दहशतगर्दी फैलाते थे, अलियाज़ बिल्लाह। अरे जिन्हें हिरनी के बच्चों की दूध और प्यास का भी एहसास है, वो दहशत की तालीम नहीं फैलाते, वो अमन आश्ती और मोहब्बत और रवादारी के पैगंबर है, एहतराम इंसानियत व खिदमत खल्क के पैगंबर है। हिरनी कह रही है, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्नका रसूलुल्लाह। हिरनी कह रही है कि वो करीम आका जिसे हिरनी के बच्चों के दूध का ख्याल है, वो और कोई नहीं, वो अल्लाह का नबी है, मैं गवाही देता हूं। रहमतुल्लिल आलमीन होने के लिए सब जुबानें जानना भी जरूरी है, सब जुबाने जानना भी जरूरी है। अलामा साकी साहब ने एक वाक्य शुरू किया था, मैं उसको मुकम्मल कर देता हूँ, उन्होंने उस वाक्य को मुकम्मल बयान नहीं किया था, उसकी तकमील कर देता हूँ। एक भेड़िया था, अब ये वाक्य जो है इसे मुस्नद इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद में, वहाँ पर क्योंकि गिरफ्त भी होती है, रिकॉर्डिंग हो रही है, वो इंडिया से पूरी दुनिया से लोग फिर जो है ईमेल्स भेजते हैं, अपने वाक्य बयान किया, हवाला नहीं दिया तो हवाला देना जरूरी होता है, और ये भी सही हदीस है। इमाम अहमद बिन हम्बल ने अपनी मुस्नद में इसको रिवायत किया, और हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला अन्हु रावी है। एक भेड़िया था, एक चरवाहा बड़ा, इंशाअल्लाह ताला गर्चे में खाना सुखन का गदाए जदीद हूँ, हर रंग की शराब प्याले में है मेरे, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का करम है, तहदीस नेमत के लिए अर्ज कर रहा हूँ, इंशाअल्लाह मैं इसको जुदा अंदाज में बयान करूँगा। एक चरवाहा है, बकरियाँ चरा रहा है, अचानक एक भेड़िया आता है, उसकी बकरी को पकड़ लेता है। चरवाहा फौरन उस बकरी को वापस उससे ले लेता है, और भेड़िया अपनी दोनों टांगों पे खड़ा हो जाता है,
दोनों टांगों पे खड़ा होके तुम उसकी जमीन पर है, हदीस के अल्फाज है, तुम उसकी जमीन पर है, दोनों टांगों पर खड़ा होके इंसानों की तरह सामने की दो टांगे ऊपर कर लेता है, दो टांगों पे खड़ा होके वो कहता है अल्लाह का खौफ कर, तू अल्लाह से डर, अल्लाह ने मुझे रिज़्क दिया था और तूने मुझसे छीन लिया, अल्लाह ने मुझे रिज़्क दिया था और तूने मुझसे वो रिज़्क छीन लिया, अल्लाह का खौफ। वो कहता है, चरवाहा कहता है कि ये भेड़िया है, भेड़िया और इंसानों की तरह बोलता है, है भेड़िया, क्या अजीब बात है कि भेड़िया होकर इंसानों की बोली बोलता है भेड़िया और इंसानों की जुबान में कलाम करता है। तो भेड़िया कहता है, तुझे इस बात पर ताज्जुब है कि मैं भेड़िया हूँ और इंसान की जुबान में बात करता हूँ, क्या तुझे इससे भी बड़ी बात ना बता दूँ, इससे भी बड़ी आजब, इससे भी अजीब तरीन बात ना बता दूँ। उसने कहा, वो क्या बात है? उसने कहा, मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीनतुल मुनव्वरा में मौजूद हैं और अपने अज़हाब में, अपने सहाबा में बैठे हुए हैं और माजी की गैब की खबरें बता रहे हैं, ये इससे भी अजीब तरीन बात है। तू इस बात पर ताज्जुब करता है कि भेड़िया इंसान की बोली बोलता है? कहा, मैं तुझे इससे भी अजीब बात बताता हूँ कि मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम है और कहाँ पर मौजूद है? मदीनतुल मुनव्वरा में मौजूद है, मदीनतुल मुनव्वरा में मौजूद है और अपने अहबाब को, अपने असहाब को माजी की गैब की खबरें बता रहे हैं। चरवाहा हैरान हुआ, फौरन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होता है, रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में फौरन जाता है, अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मैंने एक भेड़िया देखा इंसानों की तरह बोल रहा है और आपकी नातें पढ़ रहा है, आपकी तारीफें कर रहा है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात सुनी, फौरन अजान पढ़ी गई, अजान के बाद नमाज बाजमात अदा की गई। अब मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बुलाया, फरमाया, वो चरवाहा कहाँ है? वो चरवाहा जरा सामने आया। मेरे आका ने उस चरवाहे को बुलाया। अब गौर कीजिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी नात से कितना प्यार है। वो जो आजी उनकी सारी और फरोतनी के पैकर हैं, लेकिन हमारी तालीम के लिए, नातखानी की अहमियत को उजागर करने के लिए सहाबा को तालीम दे रहे हैं। मेरे आका ने फरमाया, बुलाओ जरा उस चरवाहे। वो चरवाहा आया, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से चूके उस चरवाहे ने उस भेड़िए की बात पहले इंफरादी तौर पर बयान की थी, पहले उसने खुद कहा था। अब मेरे आका फरमाते हैं, ए चरवाहे बता, अब सब सहाबा को बताओ, भेड़िया मेरे मुतल्लिक कहता क्या है, बता कि मेरे मुतल्लिक भेड़िया क्या कहता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये बात क्यों बयान की? क्यों बयान की? ताकि सहाबा भी जान लें। सहाबा तो इस बात को मानते थे, लेकिन सहाबा के जरिए ये हदीस आज हम तक पहुंची है ताकि दुनिया समझ ले कि भेड़िया भी जानता है और भेड़िया भी मानता है कि मेरे आका इल्मे गैब रखते हैं। आज इंसान तस्लीम नहीं करते कि आका इल्मे गैब रखते हैं, क्योंकि भेड़िए ने कहा था कि वो नबी है जो गैब की खबरें बताता है, वो नबी है जो माजी की खबरें बताता है। फिर सैयदना फारूक आज़म रज़ियल्लाहु ताला ने फरमाया, उसके बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उस वक्त तक कयामत नहीं आएगी, उस वक्त तक कयामत नहीं आएगी जब इंसान जानवरों से हम कलाम नहीं होंगे। जिस तरह ये सहाबी उस भेड़िए से गुफ्तगू कर रहे थे, मेरे आका ने इरशाद फरमाया, कयामत की अलामत यह है, उस वक्त तक कयामत नहीं आएगी जब इंसान जानवरों से कलाम नहीं करेगी। यानी कयामत की एक अलामत ऐसी भी है कि जानवर इंसानों से कलाम करेगा। गौर कीजिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सब बोलियां जानते हैं। एक ऊंट मेरे आका की बारगाह में हाजिर हुआ, अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे आका, मैं एक बात, ऊंट एक हसास जानवर है, इंतहाई हसास जानवर होता है। ऊंट आका की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मैं जब जवान था ना, जब मैं तंदुरुस्त था, जब मैं जवान था, तो मेरा मालिक मुझसे बहुत काम लेता था और मुझसे मेरी खिदमत भी करता था, मुझे खाना भी खिलाता था। या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं तवाना था, जब मैं तंदुरुस्त था, जवान था, तो मुझे खिलाता था। अब मैं बूढ़ा हो गया हूँ तो मुझे जमा करने का इरादा कर रहा है, अब मुझे ये जमा करना चाहता है। ऊंट ने मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होकर अर्ज की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये मुझे जमा करना चाहता है। अब जमा करना मालिक का हक है, मालिक का हक है ना, अगर मालिक जबा करना चाहता है, मालिक जबा कर सकता है, लेकिन चूंकि ऊंट ने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला मांगा, हुजूर की सिफारिश मांगी, ऊंट की जान बच गई, उनको निजात मिली। अब यहाँ एक सवाल ये भी पैदा होता है, देखिए वो जो ऊंट है ना, ऊंट, उस ऊंट को किसने बताया कि मेरे आका ऊंट की बोली समझते हैं? ऊंट को किसने बताया? देखिए ऊंट भी तो इंसान को देख रहा है, वो देख रहा है कि रिसालत महाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कान जाहिर तौर पर इंसानों की तरह ही है, तो ऊंट के दिल में ये बात कैसे पैदा हो गई कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऊंटों की बोली जानते हैं? पता चला ऊंट को भी इल्म है कि आका हम इंसानों की तरह नहीं, ये बात ऊंट समझ गया, चार टांगों वाला जानवर समझ गया ये, लेकिन ये दो टांगों वाला इंसान अभी तक नहीं, इसे अभी तक समझ नहीं आई कि मेरे आका हमारी तरह नहीं।
मेरे आका हमारी तरह नहीं है और आका सबकी बोली जानते हैं। आपको ये बताऊं, आपको ये बात भी बता दूं, इस बात की भी वजाहत कर दूं कि आका जिन्नात की बोली भी जानते हैं। पूरी सूरा जिन कुरान करीम में सूरतुल जिन, पूरी सूरा जिन इसी वक्त नाजिल हुई जिन्नात मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाजिर होते 12,000 जिन्नात रिसालत मआब सल्लल्लाहु 1200 जिन्नात रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में तालीम हासिल करने के लिए हाजिर हुए और इराक मोसुल से जिन्नात मेरे आका की बारगाह में आते, पूरी दुनिया से जिन्नात मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आकर रिसालत मआब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्म हासिल करते, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से तालीम लेते। और आपको एक जिन का वाकया बता दें, इमाम फखरुद्दीन गाज़ी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपनी तफ़सीर कबीर में और इमाम जलालुद्दीन सियूती रहमतुल्लाहि तआला ने यह वाक़िया क़सायस कुबरा में नक़ल किया है कि हज़रत फारूक आज़म रज़ियल्लाहु तआला ने फरमाते हैं और हज़रत अनस बिन मालिक रज़ियल्लाहु तआला ने भी यह रिवायत फरमाई है, एक इंतहाई बुरा शख्स, एक इंतहाई नहीफ ज़ईफ बुरा शख्स लाठी के सहारे मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में हाज़िर, आका की बारगाह में हाज़िर हुआ और जिन्नात की बोली बोल रहा, जिन्नों की बोली में कलाम कर रहा। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, तेरा ताल्लुक जिन्नात के कौन से कबीले से है? क्या सुन रहे हैं यहाँ? देखिए मैं कहीं सहरा के रूह रेत पर मोती निशावर तो नहीं कर रहा, हकीकत है बड़ी मेहनत के बाद ये गौरे आबगार मेरे हाथ लगा है जो आपकी झोली में डाल रहा हूँ और मैं अल्हम्दुलिल्लाह मेरे अल्लाह का करम है, करीम आगा का करम है कि चुटकले बाजियाँ सुनने वाले हमारी महफिल में नहीं आते, जो हकायक के खरीदार हैं वहीं आते, जो हक सुनना चाहते हैं और हवाले के साथ सुनना चाहते हैं वहीं आते। अल्लाह अल्लाह सलामत रखे, अल्लाह आपकी तौफीकात में इजाफा फरमाए, अल्लाह ताला सारे नबी में इस शान के सौदे में खसारे नहीं है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह तकबीर अल्लाह रिसाला या रसूल अल्लाह हैदर या अली हैदर या अली या अली। इरशाद फरमाया, तेरा जिन्नात के कौन से कबीले से ताल्लुक है, कौन से कबीले से ताल्लुक है? आका को जिन्नात के कबीलों का भी इल्म है कि जिन्नात के कौन कौन से कबीले हैं और किस किस कबीले के जिन्नात कौन सी बोली बोलते हैं। आका ने फरमाया, तेरा जिन्नात के कौन से कबीले से ताल्लुक है? उसने कहा, मैं इबलीस का पड़पोता हूँ। उसने कहा, मैं इबलीस का, शैतान इबलीस का पड़पोता हूँ, उसका ग्रैंडसन हूँ मैं, इबलीस का पड़पोता। हुज़ूर ने फरमाया, अपना सजाए नसब बयान कर। उसने कहा, अना हाम बिन हीम बिन लाकीस बिन इबलीस, मेरा नाम हाम है, मैं हीम का बेटा हूँ जो लाकीस का बेटा है जो इबलीस का बेटा है। उसने अपना शजरा बयान किया, शजरा नसब बयान। उसने कहा, मेरा नाम हाम है मैं ही, और मुफस्सिरीन बयान करते हैं कि शैतान की औलाद में से यही वाहिद एक एक उसकी औलाद में से शैतान के बेटों में से एक बेटा है जो मोमिन था, उसे मान था, फकत एक ही को ईमान नसीब हुआ, उसका नाम हाम था। हुजूर की बारगाह में हाजिर, हुजूर ने इरशाद फरमाया, अपना शजरा बयान कर। उसने अपना फैमिली ट्री उसने बयान की कि मैं शैतान का पड़पोता हूँ, मेरा वो परदादा है। हुजूर ने इरशाद फरमाया, अपनी उम्र के बारे में बता, तेरी उम्र अपने अहवाल में। उसने कहा कि मैं जब काबिल ने जब हाबील को कत्ल किया तो उस वक्त मैं छोटा सा बच्चा था, मैंने वो मामला उस वक्त देखे, मैं उस वक्त छोटा सा बच्चा था, मेरी आंखों के सामने का मामला है। और फिर उसके बाद हज़रत मूसा हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथ पर मैं ईमान लाया, हज़रत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के हाथ पर मैं ईमान लाया, मुसलमान हुआ। और फिर मूसा अलैहिस्सलाम के दौर में मैंने मूसा अलैहिस्सलाम से तौरात का इल्म हासिल किया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम के हाथ पर मैं ईमान फिर लाया और हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम से मैंने इंजील का इल्म हासिल किया। और या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका आज आपकी बारगाह में इसलिए हाजिर हुआ हूँ, एक पैगाम लाया हूँ। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, वो क्या पैगाम है? वो जिन कहता है, वो हाम कहता है, वो जो इबलीस की औलाद में होकर भी मोमिन है मुसलमान है, वो कहता है वो इबलीस की औलाद में है लेकिन आका का अदब करता है, उसे ईमान मिला, आका से इश्क करता है उसे ईमान मिला, आका से मोहब्बत करता है उसे ईमान मिला, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम का अदब करता था उसे ईमान की नेमत मिली, मूसा अलैहिस्सलाम का अदब करता था ईमान की नेमत मिली, ईसा अलैहिस्सलाम का एहतराम करता था, इबलीस की औलाद में होकर भी मोमिन हुआ। आका से अर्ज़ करता है, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जब मैं हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में हाजिर होता था तो हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने मुझे एक मरतबा फरमाया था कि मेरे बाद एक नबी आएगा जो तमाम अंबिया का सरदार होगा, मेरे बाद एक नबी आएगा जो तमाम अंबिया का सरदार होगा, एक नबी आएगा जो तमाम अंबिया का सरदार होगा। ईसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया था कि तू उस वक्त जिंदा होगा, तू उस वक्त जिंदा होगा और वो दौर तू देखेगा, तू उस वक्त को देखेगा। पता चला ईसा अलैहिस्सलाम को पता है, अल्लाह ने मुस्तकबिल का इल्म दिया है और ये भी पता है ईसा अलैहिस्सलाम को कि किसकी कितनी जिंदगी है।
मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ये जिन अर्ज करता है, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ईसा अलैहि सलाम ने पैगाम ये दिया था, ईसा अलैहि सलाम का पैगाम ये था कि जब तेरी हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मुलाकात हो तो मुझ ईसा का सलाम हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश करना। हदीस के अल्फाज है, हदीस के अल्फाज है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब ये बात सुनी ना तो आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इक्कत तारी हो गई, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोना शुरू कर दिया। पर मेरे आका ने इरशाद फरमाया है हम बिन हीम बिन लाकीस बिन इबलीस है हम तुझ पर भी सलाम और मेरे भाई ईसा पर भी सलाम। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन है। और मैंने अर्ज किया, ये जो मैंने अभी बात अर्ज की है वो क्या था कि अगर कोई गैर मुस्लिम भी हो, आका का अदब करता हो, आका का एहतराम करता हो तो उसे ईमान मिल जाता है। एक यहूदी बच्चे का वाकया बहुत जोर दिया है पेरिस के भाइयों ने कि वो वाकया जरूर बयान करना है, हर चंद के मैं हाल ही में बयान कर चुका हूँ। एक यहूदी नौजवान था, बड़ा हसीन व जमील था, अब वो गैर मुस्लिम था यहूदी लेकिन हुजूर का आशिक हो चुका था, उसे हुजूर से प्यार हो चुका था, उसे हुजूर से इश्क हो चुका था, उसे कॉन्वेंट के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार हो चुका था। इंतहाई हसीन व जमील एक यहूदी नौजवान था, मदीनतुल मुनव्वरा में रहता था। एक मरतबा उसने कॉन्वेंट के वाली खुसरो खूबा सयाह लामका नाज़िश तो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हसीन चेहरा देख लिया, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वल्लहल वाली ज़ुल्फ़ें देख ली, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का अलम नशरह का सीना देख लिया, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मज़ाक के सुर्ख डोरों को देख लिया, यासीन की चमक दमक वाले दांतों को देख लिया। जब मेरे आका के हुस्न को उस यहूदी ने देखा तो आईने दिल में उसने मुस्तवा मुस्तफा को शामिल कर लिया, उतार लिया, दाखिल कर लिया, चेहरा बद्दुआ कर दीवाना हो गया, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपना दिल दे दिया, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इश्क करने लगा, मेरे आका से प्यार करने लगा। और मुख्तलिफ बहानों से आका के दीदार के लिए अपने घर से बाहर आता, अपने वालिदैन को ना बताया, अपने बाप को ना बताया, अपनी वालदा को ना बताया, अपने रिश्तेदारों को ना बताया, क्योंकि यहूदी था, जानता था कि वालिदैन नाराज हो जाएंगे। बकरियां चराने के बहाने अपने घर से बाहर निकलता कि कहीं किसी बहाने मस्जिद नबी के दीवार से के दरवाजे से झांक कर मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हसीन चेहरा देख लूंगा, आका की हसीन ज़ुल्फ़ें देख लूंगा। और कभी आका को मस्जिद नबी शरीफ के दरवाजे से झांक के चुपके चुपके देख लिया करता था और अपने दिल की तसल्ली हो जाती, दिल की प्यास बुझ जाती, आका का हुस्न देख लिया करता था। एक वक्त उस पर ऐसा भी आया, उस यहूदी नौजवान पर एक वक्त ऐसा भी आया कि आका के दीदार से महरूम हो गया, एक मुद्दत तक आका को देख न पाया, आका की ज़ियारत न कर पाया और आका के दीदार की तमन्ना में इतना परेशान हुआ कि बीमार हो गया, इस कदर अलील हो गया, इस कदर बीमार हो गया कि इलालत के बिछोने को अपना बिछोना बना लिया, बिस्तरे इलालत को अपना बिछोना बना लिया, बिस्तरे इलालत पर आ गया, इस कदर बीमार हो गया कि वालदैन परेशान है, माँ परेशान है, बाप परेशान है, हकीमों को बुला रहे हैं, अतिब्बा को बुला रहे हैं, इसे आखिर हुआ क्या है, वो जिस्म का इलाज कर रहे हैं लेकिन वो क्या जाने ये अपना दिल मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दे चुका है, ये हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का आशिक है और अब आका के दीदार की तमन्ना में ये बीमार हो चुका है, इस कदर बीमार हुआ, माँ बाप का इकलौता बेटा था, इंतहाई परेशान है, इसका इलाज क्या है, लेकिन चूंकि वो आका को देख नहीं पाता था, आका का दीदार नहीं कर पाता था, इस कदर बीमार हो गया कि सूख कर कांटे की तरह हो गया, उसका फूल जैसा शगुफ्ता चेहरा, चमकने धमकने वाला चांद जैसा चेहरा सूख गया और उसके चेहरे का रंग उतर गया। और इश्क का रंग भी क्या अजीब होता है, क्या निराला होता है, जब इश्क का रंग चढ़ जाता है तो हर रंग उतार देता है, आका के रंग में, आका की मोहब्बत में ऐसा दीवाना हो गया, इस कदर बीमार हो गया कि वो शाम भी आ गई जो उसकी जिंदगी की आखिरी शाम थी, मौत का वक्त आ गया, मौत का वक्त आ गया, आका की दीदार की तमन्ना में इस कदर बीमार हुआ कि मौत का वक्त आ गया। उस शाम को वो बहुत मुश्किल से, अभी उसकी आवाज भी उसके तहक्कुम में नहीं थी, वो बात करना चाहता था, बड़ी मुश्किल से अपनी बात लोगों को समझा सकता था, बड़ी हिम्मत जमा की, बड़ी कोशिश की और अपने वालिद को पुकारा, है मेरे वालिद, मेरी एक तमन्ना है, मेरी एक आरजू है, मेरी एक ख्वाहिश है, मेरी एक आरजू है, क्या आप मेरी ख्वाहिश पूरी कर देंगे, आज मैं दुनिया से जा रहा हूँ,
आज आपको दागे मुबारकत देकर इस दुनिया से रुखसत हो रहा हूँ। मेरे वालिद, मेरी एक तमन्ना है, एक आरज़ू है, आप नाराज तो नहीं होंगे, ख्वाहिश पूरी कर देंगे। यहूदी बाप कहता है, हे मेरी आंखों के तारे, हे मेरे लखते जिगर, तू मेरा एक ही तो इकलौता बेटा है, तू मेरा एक ही बच्चा है, तू मुझसे कहेगा तेरा हुक्म सर आंखों पर, तू जो कहेगा तेरी ख्वाहिश पूरी करूंगा, तो हुक्म तो कर, तू बता तो सही। उसने कहा कि मैं इश्क मुस्तफा में घायल हो चुका हूँ, अपना दिल आमना के लाल को दे चुका हूँ, मैं मोहम्मद अरबी का दीवाना हो चुका हूँ, मोहम्मद अरबी से प्यार करता हूँ, उनसे इश्क करता हूँ। एक तमन्ना, एक आरज़ू, एक ख्वाहिश है, वालिद आपने वादा किया है मेरी ख्वाहिश पूरी कर देंगे। वालिद ने कहा, अरे तू क्या कह रहा है, तू मोहम्मद अरबी से प्यार करता है। वालिद नाराज हुआ, वालिद को बहुत गुस्सा आया, लेकिन करता तो क्या करता, एक ही तो बेटा था, वादा कर चुका था, बेटा दुनिया से जा रहा था। उसने कहा, क्या ख्वाहिश है, कहा पैगाम पहुंचा दीजिए, मोहम्मद अरबी तक पैगाम पहुंचा दीजिए, उन्हें बता दीजिए एक यहूदी है यहूदी लेकिन आपसे इश्क करता है, यहूदी लेकिन आपसे प्यार करता है, उन तक पैगाम पहुंचा दीजिए, आपकी दीदार का तमन्नाई है, आरज़ू मन है, एक मर्तबा चेहरा वद्दुहा देखना चाहता है। वालिद को गुस्सा तो बहुत आया, लेकिन फौरन पैगाम पहुंचाया, और वो करीम आका रहमतुल्लिल आलमीन है, रहमतुल्लिल आलमीन है, रहमतुल्लिल आलमीन है। उर्सिलतु इलल खल्की काफ़तन, मैं सारे जहानों के लिए, तमाम मखलूक के लिए मैं भेजा गया हूँ नबी बनाकर, रहमतुल्लिल आलमीन है। मेरे आका ने ये नहीं देखा कि यहूदी है, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा को साथ लेकर फौरन उस यहूदी के घर में पहुँच जाते हैं। जो ही यहूदी के घर में पहुँचते हैं, देखते हैं कि यहूदी का वो बेटा, वो जो हुजूर का दीवाना हो चुका था, वो जो हुजूर का आशिक हो चुका था, अब उसकी आंखें बंद हो चुकी थी इंतजार करते करते, अब उसकी आंखें दीदारे मुस्तफा की तमन्ना में, अब उसकी आंखें बंद हो चुकी थी, गोया कि महसूस यूं होता था कि अब उसकी रूह कफ़स उतरी से परवाज कर चुकी है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उसके करीब आते हैं, यहूदी बाप फौरन यहूदी बेटे के करीब आता है, कान में कहता है, आंखें खोल ले मेरे बेटे, देख तेरा प्यार आ गया है, देख तेरा प्यार आ गया है, देख तेरा महबूब आ गया है, जिसे तू प्यार करता है वो आ गया है। उस यहूदी बेटे ने जब अपने महबूब का नाम सुना ना, तो गोया जाती हुई रूह फौरन वापस लौट कर आ गई, फौरन आंखें खोली, चेहरा वद्दुहा देखा, कहा है मेरे महबूब, है मेरे महबूब, मेरी कोई नमाजें नहीं है, मेरे पास कोई रोजे नहीं है, कोई इबादत नहीं है, कोई तकवा नहीं है, कोई परहेजगारी नहीं है, लेकिन क्या मेरी निजात की भी कोई इम्कान है, क्या मेरी निजात का भी कोई इम्कान है, क्या मेरी निजात भी मुमकिन है। यहूदी ने कहा, क्या मेरी निजात भी मुमकिन है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कौनैन के वाली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हाँ मैं तेरी निजात की जमानत देता हूँ, अभी तौहीद का कलमा तौहीद पढ़, अभी कलमा तौहीद पढ़, मैं तेरी निजात की जमानत देता हूँ, मैं जमानत देता हूँ कि तेरी निजात हो जाएगी। वो यहूदी उसी वक्त आका के कदमों में गिरते हुए कहता है कि कब्र से लेकर दुखूले जन्नत तक आपकी जमानत पर कलमा तैयबा पढ़ता हूँ। आका के कदमों में गिरता है और जान अल्लाह के हवाले कर देता है। कैसे खुशबख्ती है उस यहूदी की, उस यहूदी बेटे की खुशकिस्मती देखिए। यहूदी का बाप कहता है कि अब ये इस्लाम की अमानत है, अब इसकी तजहीद और तकफीन की जिम्मेदारी मैं नहीं लेता, आप ही इसको ले जाए। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसकी तजहीद और तकफीन और तदफीन की जिम्मेदारी ली, और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका जनाजा तैयार किया, और फिर उसको जब उसके जनाजे को मदीनतुल मुनव्वरा की गलियों में घुमाया गया, मदीनतुल मुनव्वरा के गिर्द नवाह और मज़ाफात से लोग जमा होना शुरू हो गए, हर तरफ एक ही चर्चा था, मैंने सुना है कि कोई यहूदी था, हुजूर से प्यार करता था, हुजूर के प्यार ने उसे सहाबी बना दिया है, और ऐसे मकाम पर फाइज हो गया है कि अब गौसो खाजा भी उसके मुकाम का मुकाबला नहीं कर सकते। उसने कोई नमाज नहीं पढ़ी, उसने कोई रोजा नहीं रखा, उसने कोई इबादत नहीं की, यहूदी है, बिस्तरे मर्ग पर एक अमल कर दिया, एक ही अमल था, ईमान की हालत में मदीने वाले का हसीन चेहरा देख लिया। अब उसका वो एक अमल बाबा फरीद के वजीसू से भी बढ़कर, उसका एक अमल ख्वाजा खाजगान मुईनुद्दीन चिश्ती अजमेरी के औरादों वज़ाइफ और मुजाहदों और रियासतों से भी बढ़कर लोग देखना चाहते हैं वो दीवाना है कौन, वो आशिक है कौन। मदीनतुल मुनव्वरा के मुलाकात से लोग जमा हो रहे हैं उस हसीन चेहरे को देखने के लिए। जब चेहरे से कफन उठाया गया, जब चेहरे से कफन उठाया गया, जब उसका चेहरा लोगों को दिखाया गया, तो लोग देखकर हैरान थे कि उसके चेहरे से एक नूर की किरण निकलती है और आसमान की तरफ चली जाती है। लोग हैरान है, अरे कितना खुशबख्त है, कितना खुशकिस्मत है, और कैसा
अजीम आशिके मुस्तफा है के एक मर्तबा चेहरा ने मुस्तफा को ईमान की हालत में देखा तो इतनी नेमतों से अल्लाह ने नवाजा के मर गया है लेकिन उसके चेहरे पर तबस्सुम की सजावट है, उसके चेहरे पर मुस्कुराहट है, उसके चेहरे पर तबस्सुम की खिलखिलाहट है। लोग देख रहे हैं दीवाना मुस्कुरा रहा है, दीवाना मुस्कुरा रहा है, चेहरे से नूर की एक किरण निकलती है, आसमान की तरफ फैल जाती है। एक इंतहाई हैरत अंगेज मंजर लोगों ने देखा, सहाबा ने देखा कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक मुख्तलिफ अंदाज से चल रहे हैं। एक इंतहाई हैरत अंगेज मंजर देखा कि रिसालत महाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुजूम जाहिरी तौर पर तो बहुत ज्यादा हुजूम है उस जनाजे पर, मदीनतुल मुनव्वरा की गलियों में आशिक का जनाजा है और बड़ी धूम से निकल रहा है और मदीनतुल मुनव्वरा की गलियों में झूम झूम कर निकल रहा है, लेकिन सहाबा देखते हैं कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंजों के बल चल रहे हैं। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पंजों के बल चल रहे हैं, पंजों पर चल रहे हैं। एक सहाबी ने अर्ज की, जसारत की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका मैं देख रहा हूं कि आप यूं वैसे पंजों के बल नहीं चलते, आज आप अपने पंजों के बल क्यों चल रहे हैं? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये मेरे आशिक का जनाजा है, मेरे दीवाने का जनाजा है। हदीस का मफहूम पेश कर रहा हूँ, मेरे आका ने इरशाद फरमाया, ये मेरे दीवाने का जनाजा है और मेरे इस दीवाने के जनाजे पर आलम बाला के फरिश्ते आसमानों से इसके जनाजे में शिरकत के लिए आए हुए हैं, इस कसरत से आए हुए हैं कि जमीन पर पांव रखने की जगह नहीं है। पंजों के बल चल रहा है, पंजों के बल चल रहा हूँ। जनाजा उठा के जन्नतुल बकी में ले जाते हैं दीवाने और मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद उसे कब्र में दफन करते हैं। जब साथ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसे कब्र में दफन करते हैं, काफी देर लग जाती है, काफी वक्त लग जाता है। काफी देर के बाद मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस दीवाने की कब्र से जब बाहर तशरीफ लाते हैं तो सहाबा अर्ज करते हैं, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आका क्या मौजरा इतना वक्त लगा? महसूस यूं होता है बहुत मशक्कत उठानी पड़ी। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, असल बात यह है कि जब ये इस दुनिया से गया था ना, जब इसकी मौत का वक्त था, जब इसकी रूह कफ़स अंतरी से परवाज कर रही थी, मैंने इससे एक वादा किया था, मैंने कहा था मैं कब्र से लेकर जन्नत में दखूल तक तेरी जमानत मैं हूँ, मैं जमानत देता हूँ, मेरी जमानत पर आसमान की हुरें इसकी कब्र में आई हुई है, मेरी जमानत पर आसमान की हुरें इसकी कब्र में आई हुई है। जो ही इसको कब्र में रखा गया तो इसकी बलाएं लेने के लिए आसमान की हुरें बेतहाशा इसके चेहरे की तरफ टूट पड़ी है, इसके चेहरे का दीदार करने के लिए, इसके चेहरे का दीदार करने के लिए। मेरे जिस्म से पसीना टपक रहा था और मेरे जिस्म के पसीने के कतरात इसके कफन पर गिरे और अब इसका जिस्म और इसका कफन कयामत तक महकता रहेगा। मेरे पसीने की बरकत से इसका जिस्म और इसका कफन कयामत तक महकता रहेगा। ये वो दीवाना है, मेरे आका से उसने प्यार कर लिया, मेरे आका से इश्क कर लिया और इश्क का सवाब अजर क्या मिला कि आसमान से फरिश्ते आ रहे हैं उसके जनाजे पर, आलम बाला के फरिश्ते उसके जनाजे पर आ रहे हैं। अपनी किस्मत पे नाज करो कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत हो तुम। आज की इस बज़्म का आखिरी पैगाम, कहने को तो बहुत कुछ था, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन पर मैं कलाम नहीं कर पाया, इंतहाई चंद इल्मी बातें, इरसाल, मुरसिल, मुरसल इलैही, और इस पर मैं मुरसल कौन है, मुरसिल कौन है, मुरसल इलैही कौन है, उसका ताल्लुक इससे भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नूरानियत का सबूत पेश करना था, और फिर कुछ मंतिकी बहसें भी थी मेरी, मेरा इरादा था कुछ कलाम करना, लेकिन चूँकि अब वक्त ख़त्म हो चुका है, आखिर में मैं तमाम अहिब्बा को यही पैगाम देना चाहता हूँ कि मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमसे प्यार करते हैं, इसमें कोई शक नहीं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें जानते हैं, हमसे मोहब्बत करते हैं, हर फर्द जो यहाँ पर मौजूद है तमाम से प्यार करते हैं, तमाम से प्यार करते हैं, तमाम को मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जानते हैं और किस कदर प्यार करते हैं मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। रिसालत महाब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा सहाबा से फरमाया, हे मेरे सहाबा, तुम्हारे नज़दीक सबसे अजीब तरीन ईमान किसका, सबसे आजब, सबसे अजीब ईमान किसका है? सहाबा करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नज़दीक सबसे अजीब और आजब तरीन ईमान, अफजलियत की बात नहीं हो रही, अजीब तरीन ईमान की बात हो रही है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, किसका ईमान सबसे आजब? अब देखिए मेरे आका को हमसे कितना प्यार है, ये बात इससे इंशाल्लाह वाज़ह हो जाएगी।
साहब अर्ज करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमारे नजदीक तो सबसे अजीब ईमान फरिश्तों का, मलाइका का। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, वमा लहुम ला युमिनून वहुम इंद रब्बिहिम, वो अल्लाह पर ईमान क्यों ना लाएंगे, वो तो अल्लाह के करीब होते हैं, वो तो अल्लाह के करीब होते हैं। साहब ने अर्ज किया रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर सबसे अजीब ईमान तो अंबिया का है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, ये सबसे अजीब मुनफरिद यूनिक ईमान किसका है? मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अंबिया पर तो अल्लाह की वही नाज़िल होती है, अंबिया पर तो अल्लाह की वही नाज़िल होती है। साहबा अर्ज़ करते हैं या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फनहनु या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, फिर हमारा ईमान सबसे अजीब है, फिर हमारा ईमान सबसे अजीब है। हुज़ूर ने इरशाद फरमाया, तुम तो मेरा चेहरा व दुहा देखते हो, तुम तो मेरी अदाएं देखते हो, तुम्हारे ईमान में कौन सी अजीब बात है? साहबा ने अर्ज किया, फिर अल्लाह जाने और अल्लाह का महबूब जाने। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर इरशाद फरमाया, रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस जवाब को लोहे दिल पर नक्श कर लो। और ये मुस्नद इमाम अहमद की हदीस और सही मुस्लिम की हदीस और मौजमुल कबीर ने तबरानी की तीनों हदीसों का मजमूआ और मफहूम पेश कर रहा हूँ। मेरे आका ने इरशाद फरमाया, हे मेरे सहाबा, मेरे नज़दीक, मुझ मोहम्मद के नज़दीक सबसे अजब ईमान, सबसे अजीब ईमान मेरे उन दीवानों का होगा जिन्होंने मुझे देखा भी ना होगा, बता के 1400 साल बाद आएंगे, उन्होंने फकत सुन रखा होगा, कोई था आज से 1400 साल पहले, कोई गुंगरे आले भालू वाला था, कोई था कि जिसके हुसन को देखकर यहूदी भी कलमा पढ़ते थे, वो ऐसे दीवाने होंगे कि उन्होंने मेरा हुसन देखा नहीं होगा लेकिन मेरी एक झलक देखने के लिए अपनी जान माल औलाद को कुर्बान कर देंगे। एक मरतबा साहबा से इरशाद फरमाया, मुबारक हो उन्हें जिन्होंने मुझे देखा और मुझ पर ईमान लाए, मुबारक हो उन्हें जिन्होंने मुझे देखा और मुझ पर ईमान लाए। एक मरतबा फरमाया, उन्हें मुबारक हो जिन्होंने मेरा चेहरा बद्दुआ देखा और देखने के बाद मुझ पर ईमान लाए। और फिर फरमाया, सात मरतबा मुबारक हो उन्हें जिन्होंने मुझे देखा भी नहीं और मुझ पर ईमान लाए। सात मरतबा मुबारक हो, फरमाया सात मरतबा, सात मरतबा मुबारक हो उन्हें जिन्होंने मुझे देखा भी नहीं और मुझ पर ईमान लाए। मेरा विजदान कहता है, मेरा इश्क कहता है, मेरा शौक कहता है, हुजूर ने 70 मरतबा क्यों नहीं फरमाया, 10 मरतबा क्यों नहीं फरमाया, हुजूर ने 7 मरतबा क्यों फरमाया, क्यों फरमाया 7 मरतबा? क्योंकि मेरे आका जानते हैं, मेरे आका का इल्म है कि मेरे सबसे बड़े दीवाने तो इंडिया पाकिस्तान के पंजाबी लोग होंगे। जब उन्हें किसी बात पर खुशी होती है तो वो कहते हैं, सत सत मुबारक, पाकिस्तान के पंजाबी आशिकों, मुझे तुमसे प्यार है और मैं तुम्हारे इश्क को जानता हूँ, तुम्हारी बोली को भी जानता हूँ, तुम्हारी अदाओं को भी जानता हूँ, तुम्हारे इश्क को जानता हूँ, लिहाजा तुम्हें तुम्हारी बोली में तसल्ली और छपी दे रहा हूँ कि मत समझना लोग तुम्हें गुमराह करने की कोशिश करेंगे, लोग कहेंगे मोहम्मद अरबी तुम्हें नहीं जानते, अरे नहीं, मैं तुम्हें जानता हूँ, तुम्हारी बोली को भी जानता हूँ, और तुम जो मुझ पर बिन देखे ईमान लाए हो तो मैं इस ईमान पर सत सत मुबारक हूँ। मेरे आका को हमसे प्यार है, यही प्यार हमने अपनी आने वाली नस्लों तक मुंतकिल करना है। सवाल ये पैदा होता है, कैसे करें? सबक सीख लीजिए आपकी इस बज़म का, काजी अय्याज़ की शिफा, इसका मुताला खुद शुरू कर दें। अगर हुजूर से प्यार करना चाहते हैं, बड़ा तवील मेरा जहन में था, मुहासबा पर कलाम करूँगा, मुहासबा के बाद मुराकबा क्या होता है, फिर मुशाहदा क्या होता है, फिर ऐनुल यकीन, फिर हक़ुल यकीन, ये सारे मराहिल क्या है, लेकिन मैं फ़कत आज की इस बज़म में निचोड़ पेश करता हूँ। वालदैन कहते हैं कि बच्चों को इश्क मुस्तफ़ा कैसे दिया जाए, हमारे बच्चे तो कार्टून देखते हैं, हमारे बच्चे तो टीवी के सामने बैठे रहते हैं, हम बताते हैं आका कौन है लेकिन वो सुनते ही नहीं। याद रखिए, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक निसाब दिया,
मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मिसाल दिया है, बच्चों की परवरिश कैसे करो, कैसे की जाए बच्चों की परवरिश। अगर आप चाहते हैं कि आपके बच्चे आपके वफादार हों तो परवरिश का तरीका सीख लीजिए। हम अक्सर क्या करते हैं, हम बच्चों को मस्जिद में दाखिल करके कुरान शरीफ की तालीम देते हैं, लेकिन मेरे आका ने कुरान की तालीम का हुक्म पहले नहीं इरशाद फरमाया। मेरे आका ने इरशाद फरमाया सबसे पहले बच्चों को इश्क मुस्तफ़ा दो, फिर इश्क अहले बैत दो, इश्क मुस्तफ़ा दो, फिर इश्क अहले बैत दो, इश्क अस्हाब दो, और फिर कुरान की तालीम दो। हम जब बच्चा, मेरे आका ने इरशाद फरमाया ना ये गीली छड़ी की मानिंद होता है, ये गीली छड़ी की मानिंद होती है। इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने फरमाया कि जब तक ये छड़ी गीली है इसे जिधर मोड़ोगे मुड़ जाएगी, जिधर फेरोगे फिर जाएगी, लेकिन जब ये सख्त हो जाती है सूख जाती है फिर वालदेन को याद आता है कि बच्चों को दीन सिखाएं। जब वालदा खुद हिजाब करती नहीं, जब उसकी उम्र 40-50 साल की हो जाती है, अब उसके चेहरे को कोई देखने वाला है नहीं, अब वो पर्दा करके कहती है पीर साहब तावीज़ दे दे मेरी बच्ची हिजाब नहीं करती, अब तुझे कौन देखेगा, अब तेरे इस पर्दे का क्या फ़ायदा। जब तेरी बच्ची, जब तेरी बेटी तेरे घर में थी उस वक्त तो हिजाब करके अगर उसके लिए एक तालीम उसको देती, एक एग्जाम्पल के साथ लीड करती, तो तेरी बच्ची तेरी बेटी बागी ना होती। लेकिन हमने एग्जाम्पल के साथ लीड किया ही नहीं है, खुद पर इस्लामी तालीमात को हमने अपनाया ही नहीं है, और फिर जब वो बागी हो जाते हैं, जब वो छड़ी सूख जाती है फिर हम उसे फेरते हैं, फिर वो टूट जाती है, वो बागी हो जाते हैं। लेकिन हम क्या करते हैं, हम पहले कुरान से इब्तदा करते हैं। याद रखिए, जब हम बच्चों को कुरान सिखाते हैं हाफिज़े कुरान भी बना देते हैं, हम बच्चों को कुरान का कारी भी बना देते हैं, लेकिन वही बच्चा कुरान पढ़ पढ़ के हाफिज़ बनकर भी कुरान भूल जाता है। हमारे यहाँ बरतानिया में अक्सर ये माजरा हम देखते हैं, ये मंजर हम देखते हैं कि वही जो हाफिज़े कुरान है उसी ने वही बाद में सबसे बड़ा ड्रग डीलर बन जाता, सबसे बड़ा शराबी बन जाता। क्यों? क्योंकि हमने बच्चों को इब्तदा में इश्क मुस्तफ़ा नहीं दिया, हमने हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम और तरबियत की तरतीब के मुताबिक अमल नहीं किया, हमने पहले कुरान दिया। और बेशतर ऐसे लोग हैं जब बच्चों को इश्क मुस्तफ़ा न दिया जाए, हुज़ूर का प्यार न दिया जाए, हुज़ूर की मोहब्बत न दी जाए, कुरान दे दिया जाए, वो कुरान पढ़ कर फिर गुमराह हो जाता है, बदअकीदा हो जाता है। मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर तनकीद करते हैं, वो फिर कुरान पढ़ें या हदीस पढ़ें बिना इश्क नबी के, जो पढ़ता है बुखारी आता है बुखार उसको आती नहीं बुखार, और बिना इश्क नबी के जो पढ़ता है कुरान, ये शेर मैंने किसी ज़मीन पर लिखा है, बिना इश्क नबी के जो पढ़ता है कुरान होता है यरकान उसे आता नहीं कुरान, होता है यरकान उसे। यरकान क्या है? आंखें पीली पड़ जाती हैं, जॉन्डस हो जाता है ना, कि कुरान में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत के जब तराने लोग पढ़ते हैं तो उन्हें खुशी महसूस नहीं होती। क्यों? क्योंकि उन्हें इश्क मुस्तफ़ा नहीं मिला होता। पहले कुरान नहीं पढ़ाना, हुज़ूर ने फरमाया पहले इश्क मुस्तफ़ा देना है। इश्क मुस्तफ़ा बच्चों को दें कैसे? याद रखें, जब बच्चा आपका 2 साल की उम्र का हो, 2-3 साल की उम्र तक रात सोने से कबल उसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात सिखाएं, ये वाक़ियात बताएं, ये हिरनी का वाक़िया बताएं, भेड़िए का वाक़िया बताएं, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मेराज के वाक़यात बताएं। लोग कहते हैं बच्चे एडवेंचर्स पसंद करते हैं, कार्टून देखते हैं, आपने उनको टीवी के हवाले क्यों किया, क्यों टीवी के हवाले कर दिया? रात सोने से पहले अगर आप अपने बच्चों को आका के मेराज का वाक़या बताएं, आज मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस महफिल में आपको ये बता दूं, मैं अपने बच्चों को जब आप तालीम दें मेराज के मौजज़ात बयान करें, मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौजज़ात, बच्चों को 2-3 साल की उम्र का बच्चा ये वाक़यात याद करना शुरू कर देता है, उसको याद हो जाते हैं, अज़बर हो जाते हैं। अगर आप अपने बच्चों को ये वाक़ इतने इंटरेस्टिंग वाक़यात आप बताएं, मीलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कितना प्यारा मिरेकल है, किस तरह बुराक आया, किस तरह मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आसमानों की सैर की, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मीलाद के मौजज़ात अपने बच्चों को सिखाएं। बताएं हिरनी ने आका से किस तरह बात की, भेड़िए ने आका से किस तरह बात की, मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में ऊँटनी किस तरह हाजिर होती थी, वो बकरी का वाक़िया सुनाएं। ये तमाम वाक़यात जब आप बच्चों को सुनाएंगे, मैं आपको यकीन के साथ कहता हूँ, पूरे वसूख और पूरे दिल की इत्मीनान के साथ कहता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह हमने तहरीके कंदर हुदा के मनहज पर यह अमल शुरू किया है। बेशुमार वालदे इब्तदा से अपने बच्चों की तरबियत इसी मनहज पर कर रहे हैं और उनके बच्चे अल्हम्दुलिल्लाह आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मतों के तराने अदा करते हैं। रात सोने से कबल बच्चों को आका के वाक़यात बताएं, फिर सहाबा के वाक़यात बताएं कि सहाबा को आका से कैसे प्यार है। इस पर एयर बाई क्यूटी के मेरे मुकम्मल लेक्चर्स हैं, बच्चों की तरबियत का प्रैक्टिकल मेथड क्या है, प्रैक्टिकल तरीका क्या है। बच्चों से हरगिज़ ना कहें, अगर बच्चा कोई गलती करता है ये ना कहें तूने ऐसा किया तो देख फिर तेरा क्या हासिल करता, तुझे मारूंगा, चुप होता है कि नहीं, चुप नहीं होता तो तुझे मारूंगा, ये नहीं कहना बच्चों को, क्योंकि अगर आप कहेंगे तो बच्चे ढीठ हो जाएंगे, एक मरतबा मारेंगे, 2 मरतबा मारेंगे। ये कहें कि अगर ऐसा किया तो तेरे आका नाराज़ हो जाएंगे, ये कहें अगर ऐसा किया तो आका नाराज़ हो जाएंगे,
बच्चे के दिल में ये एहसास पैदा हो कि मेरे आका है जो मुझसे प्यार करते हैं। जब बच्चे ने शुरू से इतने वाकयात आका की हिम्मतों के सुन लिए हैं तो बच्चे को आका से प्यार हो जाएगा और आका की नाराजगी का बच्चे को एहसास होगा। फिर वो बच्चा, अगर आप कहेंगे आका नाराज हो जाएंगे, फिर वो बच्चा वो काम नहीं करेगा। रफ्ता रफ्ता इब्तिदा मुश्किल होगी, लेकिन आप इसका मेहनत करें। और इमाम काजी अयाज रहमतुल्लाह तआला अलैह की अशिफा शरीफ जो इंग्लिश में भी ट्रांसलेशन हो चुकी है, फ्रेंच में भी हो चुकी है, और उस किताब को हर बंदा अपने घर में रखे, उस किताब का हर रोज मुताला करें। उस किताब के मुताले के जरिए आप देखेंगे कि आपके दिल में एक नूर पैदा होगा। हर वक्त वजू की हालत में रहें, वजू जब भी टूट जाए फौरन वजू कर लें, और हर वक्त रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में दुरूद व सलाम के गजरे निछावर करते रहें। आप देखेंगे कि इस दुरूद व सलाम की बरकत से आपके दिल में भी इश्क मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पैदा होगा। खुद भी रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से प्यार करें और इस प्यार को लोगों तक पहुँचाएं भी। देखें इंशाअल्लाह ताला आपकी किस्मत का सितारा कैसे चमकता है। हमारी आने वाली नस्लें दीन इस्लाम का प्रचार करेंगी। इस बात पर आप इंशाअल्लाह अमल करने का इरादा करते हैं? अपने बच्चों को वाकयात सुनाएंगे हुजूर की मोहब्बत। बच्चे अगर गलती करें ये नहीं कहेंगे मारूंगा ये करूंगा, शुरू से इतने वाकयात बता दें, बच्चों से कहेंगे ऐसा किया तेरे आका नाराज हो गया। इस पर मेहनत करनी होगी और फिर अपने कौल और फेल में तजाद भी ना हो। जब बच्चा तजाद देखता है कोरे कागज की तरह, जो आप उस पर लिखेंगे वो बात उसके जहन में जहन नशीन हो जाएगी। इंशाल्लाह ताला जब आप इस पर अमल करेंगे देखेंगे फिर कैसी तब्दीली वाकई होती है। आज का विर्द और वजीफा हमारी हर महफिल में दिया जाता है। आज का वजीफा आप लिख लीजिए, अगर आपके जिस्म में दर्द है, जोड़ों में या जिस्म में जिस्म के आजाम में दर्द रहता है, तो या गनी जो पढ़ते रहे कुछ दिनों के लिए, या गनी जो पढ़ते रहे। ये मशाइख चिश्त अहले बहिश्त का एक खास वजीफा है जो हमें इजाज़त है, या गनी जो पढ़ते रहे इंशाअल्लाह ताला। या गनी जो पढ़ने से ये जिस्म के आजा के दर्द खत्म हो जाएंगे। और दूसरा वजीफा, जिन दिनों में अगर आपके दुश्मनों के हमले का आपको अंदेशा है, तो सूरह लईलाफी कुरैश 101 मरतबा फजर की नमाज के बाद लईलाफी कुरैश ये सूरह 101 मरतबा, जिन दिनों में आप महसूस करें कि आपका कोई दुश्मन आप पर हमलावर होने वाला है, हमला करने वाला है, तो दुश्मन के हमले से बचने के लिए फजर की नमाज के बाद 101 मरतबा लईलाफी कुरैश ये सूरत आप पढ़े। उन दिनों में इंशाअल्लाह ताला आपको दुश्मन से तहफ्फुज़ मिलेगा। अल्लाह अज़्ज़ा वजल हमारी आज की इस हाज़िरी को अपनी बारगाह में कबूल मंजूर फरमाए। आज की इस खूबसूरत बज़म के मेहमान हमारे इंतहाई अहम साथी, जो आप आखिर में आपको एक इंतहाई अहम पैगाम देंगे इंशाअल्लाह ताला। आज मौलाना गुलाम रसूल चकसवारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को हम याद कर रहे हैं। ये उनके लखते जिगर हैं, उनके साहबजादे हैं। शाम में पढ़े हज़रत अल्लामा दाऊद अहमद शामी फ़कीर तबीयत शख्स और फ़कीरों वाली गुफ्तगू करते हैं। मैं दिल से कहता हूँ कि इंशाअल्लाह ताला हज़रत क़िबला पीर सैयद मारूफ हुसैन शाह साहब मुद्दज़िलुल आली, इनकी शफ़क़तें थी मौलाना गुलाम रसूल चकसवारी रहमतुल्लाहि ताला अलैह का, अक्सर इनके तज़किरे करते थे। बल्कि मुझे सबसे पहले उन्होंने बताया था, उस वक्त गालिबन 15 मस्जिदें थी क़िबला पीर सैयद मारूफ हुसैन शाह साहब की बैठ पड़ने। वो कहते थे एक मर्द मुजाहिद है, अकेला है, 15 मस्जिदें उसने ब्रेडफोर्ड में तामीर की। आज आज हजरत की मसाजिद और जहलम में जो इल्मी काम अल्हम्दुलिल्लाह जिस बड़े पैमाने पर हो रहा है, हकीकत है कि ये मशाइख का फैज़ है और अल्हम्दुलिल्लाह हमारी खुशबख्ती है। मुज्तहिद दामने इल्म से आप समाज की जहमत उठाते रहे, मैं आपका शुक्रगुजार हूँ और इंतहाई ममनून हूँ। और इस मोहब्बत के पैगाम को फैलाने के लिए, हमारी सरपरस्ती के लिए आप यहाँ तशरीफ़ लाए। अल्लाह ताला आपको सलामत रखे, अल्लाह ताला आपको सेहत अता फरमाए और आपकी रूहानी फ़ैज़ व बरकात से तमाम अहबाब को फैज़याब होने की तौफीक अता फरमाए। हज़रत अल्लामा दाऊद अहमद शामी साहब इंग्लिश के खतीब हैं, इंग्लिश में खिताब